दोस्तों सांप एक ऐसा जीव होता है जो हर परिस्थिति में अपने आप को जिंदा रहने की कला को सीख चुका है। दोस्तों जैसे कि रेगिस्तान में दोस्तों आपको सांप मिल जाएंगे, समुद्र में दोस्तों आपको सांप मिल जाएंगे, उसी तरह जंगल में भी दोस्तों आपको सांप मिल जाएंगे। क्योंकि दोस्तों ये जहाँ का वातावरण मिलता है इसको, वो वैसे ही वातावरण पे ढल जाते हैं। ये देखिए दोस्तों, यह जो सांप है वो पेड़ पे चढ़ करके अपने शिकार की तलाश कर रहा है। क्योंकि दोस्तों अगर ये पेड़ पे नहीं चढ़ेंगे तो इस तरह के सदाबहार वनों में इनको शिकार करना काफ़ी मुश्किल पड़ जाएगा। और दोस्तों इसी कारण ये पेड़ पे चढ़ के अपने शिकार को ढूंढते हैं।